I, Dr. Rohit Khokhar, welcome you all on my personal behalf and on behalf of Vidya Prakashan Mandir Limited in today's event, a school virtual summit for principals and teachers, a virtual summit. कुछ करना है तो डटकर चला, थोड़ा दुनिया से हटकर चला, लीक पर तो सभी चल लेते हैं, कभी इतिहास को पलटकर चला, बिना काम के मुकाम कैसा, बिना मेहनत के दाम कैसा, जब तक ना हौसला हो मंजिल तो रहा में आराम कैसा, अर्जुन का निशाना रख, मन में ना कोई बहाना रख, लक्ष्य सामने है बस उसी पे अपना ठिकाना रख, सोच मत साकार कर, अपने कर्मों से प्यार कर, मिलेगा पूरी मेहनत का फला, किसी और को ना इंतजार कर, जो चले थे अकेले उनके पीछे आज मेले हैं, जो करते इंतजार नहीं उनकी जिंदगी में आज भी झमेले हैं. I take this proud privilege to welcome everyone, every educator with us, and especially our key speakers and panelists. I take proud privilege welcoming Madam Bharti Gandhi with us, who is a name which needs no introduction. She is a founder director, City Montessori School, Lucknow. I also welcome Ma'am Sunita Gandhi, daughter of Ma'am Gandhi, for today's valuable time. Ki Madam, aapne time nikala aur humare saath aap aaj jud gaye hain. Abhi shortly, Professor Rajput will join with us and will also join by our Om Pathak sir, our next key speaker. I also welcome our panelists today who have taken out the time, Madam Lata Vidyanathan, which is again a name into education industry. Ma'am, welcome. And thank you very much ki aapne time diya. I welcome Madam Aluwalia, Madhu Aluwalia, who is a senior advisor in NABET and Quality Council of India, New Delhi. I also welcome Mr. Sudhanshu Shekhar, who is a national awardee principal of KL International School with us. So welcome once again, everyone on the panel. Before starting, I would like to introduce our organization and our line. Prakashan Mandir Private Limited is a leading publisher pan-India in the field of education for over 40 years with a successful track record of quality publication of children books and has been positioned as a pioneer in quality of content in publication domain. It has been honored with a numerous award to include national award by the Honorable former President of India, Dr. APJ Abdul Kalam in 2005. The inevitability of drastic changes in education system is now clear to everyone. Teaching and learning would never be the same in post-corona. World after lockdown are lifted nationally and internationally. Change shall always be resisted by reluctant, gradually accepted by lethargic, and enthusiastically appreciated by the innovators and entrepreneurs. Change will come anyway, overcoming all impediments. There is a silence in the education world due to the direct or a classroom communication gap between students and teachers. Dialogue is the real force of education. उसी काम को करने के लिए आज की परिचर्चा का हम लोगों ने जो है आयोजन किया है और मैं पुनः आप सब लोगों का वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं और आज के कार्यक्रम में स्वागत करता हूं। सेशन 3 वो वाला है जिसका इंतजार सब लोग कर रहे हैं कि ठीक है चलिए पढ़ा तो रहे हैं, असेसमेंट और इवेल्युएशन कैसे होगा, किस तरीके से ये देखा जाए कि बच्चा जो है सीख भी पा रहा है या नहीं सीख पा रहा है. मुझे लगता है कि बाकी दोनों सेशंस के तरीके से ये वाला सेशन भी उतना ही महत्वपूर्ण है और बहुत सारी चीजें इससे हम लोगों को पता चलेंगी. तो पहला क्वेश्चन दोबारा से मैं लौट के आता हूँ विद्या मैम के पास. मैम, कैन वी डेवलप एन ऑनलाइन असेसमेंट मेथड विच वुड बी फेयर एंड इफ कोरोना पर्सिस्ट फॉर अनदर से 6 मंथ्स व्हाट शुड स्कूल्स टेक ऑन इट प्लीज मैम. आई थिंक एक जो फिलोसॉफिक अम्ब्रेला है, यू नो काइंड ऑफ पोजिशनिंग जो अभी डॉक्टर राजपूत ने सबको दी है, उसमें इन सबके चर्चे थोड़े थोड़े थे हो गए. सो इट्स अ ब्यूटिफुल स्टार्ट टू टेक दिस कॉन्वर्सेशन फॉरवर्ड. वेल, सो देर आर दीज 3 एस्पेक्ट्स. एक कि द चेंजेस हैपेंड बिकॉज इट वॉज कंपल्सरी. Next, a change happened in a way in which transaction is happening, learning is happening, pedagogy has changed, teacher capacity building has happened. We have understood the difficulties of where the digital footprints are not there. Unke saath bhi kya karna chahiye, kaisa karna chahiye,
उसके लिए जो पोर्टल्स लॉन्च कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट आर हैपनिंग इन ऑर्डर टू ब्रिज दिस गैप. तो अज्यूमिंग दैट दिस विल कंटिन्यू फॉर द नेक्स्ट सिक्स मंथ्स और दिस ब्लेंडेड फॉर्म ऑफ लर्निंग विल हैपन और स्कूलिंग विल कंटिन्यू इन द फॉर इन द वे इन विच इट इज राइट नाउ एंड completely understanding that we are not from where we started, we have moved, we have clearly moved, children have moved, parents have moved, teachers have moved, trainers have moved, policies and the way in which things must happen has changed. So now if learning is happening, assessment as should be ideally defined as something that tells us whether learning has happened is one of the key points in the complete triangle of the learning cycle. So let's dwell on it for a few minutes. Now, assessments by and large is the only way forward in letting us know whether what we are doing or how we are doing is actually giving us the result, whether the learning has actually happened. So technically, I think Madhuji and others would agree with me. Of course, we have the doyen of Dr. Rajput and Mr. Om Pathak and others present here. There are three types of assessment. Assessment for learning, assessment and assessment as learning. Now, these are three very, very critical areas of learning. But, you know, and therefore, during the CCE days, I think a lot of effort went into explaining to people that there are various tools of learning, of assessment, and how it could be when called formative assessment, summative assessment. What are these tools that must be understood? So, assessment for learning is kind of reflective in terms of its remedial and diagnostic properties. Assessment of learning is a kind of a summative process where we are judging what they have learned. Now, had it been the classroom situation, this would have been a paper and pen test in terms of units. There would have been small practical experiential works which must be assessed. Somewhere on the way, there would have been learning inside the class, outside the class, through anecdotal notes, through multiple type of question papers, through all kinds of ways in which assessment is happening to understand how it is. But when it comes to the third one, which has now become more critical than before, is this aspect of assessment as learning, where because we say that in the use of technology, the environment at home and the child himself has to take responsibility for learning, there is a shift. And I think that shift actually brings us to the technical point of how criterion-based assessment must take place. Because if there is a criterion-based assessment taking place, then the teachers will get enough training as they're already getting to make rubrics for assessment and share the rubrics, their outcomes with the students. And then when you assess them, they will know that they are being assessed right for the quality and quantity of their learning. This is on one side technical. Let me move away to a little distant future, hopefully. No, not very distant future. And say that, you know, in the ways in which we transact lesson, because that has changed into experiential learning, into project-based learning, into flipped learning, into asynchronous learning. Obviously, the assessments must also change, although it will follow essentially these purposes. Therefore, there will be research documents, there will be portfolio assessments where children will themselves figure out what has happened. They will give us higher order understandings of what they have learned through various tools and techniques. And I think this is such a wide, big chapter that to cover it in about 5 to 7 minutes of our understanding, except to say that the assessment patterns will also change. They will change because under present circumstances, even when the board has told us, you do, for example, 9th and 11th, now we have to do it and we have to do the assessment because they've already said that there's going to be no exam for 10th and 12th, for example. But they have said,
please go ahead and assess children for class 9 and class 11 online, offline, through innovations. And I want to tell you that after a lot of discussion with one set of teachers, I'm sure there are scores of teachers working on this across, and each one is coming with a lot of thinking and thought on this. But you know the new ways in which learning assessment has emerged to deal with the current situation, not necessarily the very caged, well understood ways of for, of, and as learning, rubric making, not the technical aspects, although assessment is a very technical subject. Yet, you know, it was very interesting. The technology allows you for MCQs. Go ahead, divide the paper, do some MCQs. Secondly, give them a project work of discovery, of curiosity, of understanding. Let them conduct a survey, get the survey reports assessed, so that this whole issue of how do we invigilate while they are at home is completely negated. The understanding, I think, as pedagogues, that learning is happening and learning must be assessed for our sake and not theirs, itself will change the course of our thinking. The whole fear of whether they will cheat, copy, all of that will go away. And I think we'll find ingenious ways, like we have done in a short time now, to give them an open book system test. Let them talk to anybody they want. Find out. For example, if I were to tell them, I'm just giving a very small example. If instead of asking what is photosynthesis, as it would normally happen for a definition and an answer, if we were to say that there are 10 pots in a balcony of my house which does not receive any sunlight, how will they manufacture the food? I don't think they can Google cheat for these answers unless there is some understanding. Therefore, change the language of the question, give them search and research questions, expect answers which will be original, which will factor in the product of learning that we are looking for. And of course, you can also have image assessment. We can have story assessment in the most scientific of mathematical subjects. And of course, we have discovered. And so it's not we, it is this huge community of teachers who come out every day with one novel way of assessment while children are at home. And we have done portfolios, we have done search research, we have done data gathering, we have done higher order analysis of the same. And finally, on the project or the portfolio work that they have submitted, we have now decided that part of the question for this transition would be based something like a viva on the work that they have done. So I think between technical aspects of assessment, which should not and will not change and should not change, because there is a great deal of thinking that has gone into it. At the same time, let's examine all the possibilities over the next 6 months to just ascertain to ourselves that these children with some competencies and skill are ready to move on to the next level of learning, which is what we want right now. And getting children out of their huge pinpointed competition stroke to more collaborative learning, where all of them will learn, and they will learn because they are in teams. They will find out because they are in teams, and the slowest child in the group will benefit from this kind of an exercise. So to me, assessment is a huge umbrella: technical, innovative, possible, impossible, and however, finding out for themselves how much they know. It's not difficult. I think here is an opportunity for us to do something different, something new, while framing critically, step by step, and pedagogically correct processes. इसको मैं और अच्छी तरह से शायद समझाने के लिए बहुत टाइम चाहिए, but I think suffice to say कि ये हो सकता है और बहुत अच्छी तरह से हो सकता है। जी मैम, मैम बहुत ही अच्छे तरीके से आपने एग्जाम्पल के तहत ये वाली आइस ब्रेकिंग तो कर दी कि ऐसा संभव, ऐसा ऐसे कोई दिक्कत नहीं है कि भाई टेक्निकली इस तरीके से कर रहे हैं। जी जी मैम, इसी में एक पॉइंट और है, बहुत सारे टीचर्स लिख रहे हैं, एक थोड़ा सा और एड ऑन करो, वन मिनट कमेंट ओनली, कि जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स हैं, जो लेबोरेटरी कोर्सेज थे, उनके जो असेसमेंट्स हैं, उनको किस तरह से एनालिटिकल में चेंज कर सकते हैं प्लीज। हाँ, अच्छा, मैं इस पे भी चर्चा करना चाहूंगी, एक मिनट का ही समय लूंगी। मैंने खुद सीखा और देखा और समझा कि
कि देर आर प्लेटफॉर्म्स लाइक आप डाउनलोड कर सकते हैं, शायद आई थिंक दीक्षा से ही निकाला गया है, जो अमृतमय स्कूल ने बहुत अच्छा काम किया है विद द सपोर्ट ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. उन्होंने प्रैक्टिकल्स, जितने प्रैक्टिकल्स हैं सिलेबस में उनको शायद उसका नाम है लैब्स, उसमें देखो तो बड़े अच्छे तरीके से जो इनके प्रैक्टिकल फाइल का काम है वो तो है ही, मगर उसके साथ साथ उसको अंडर इंस्ट्रक्शन करने के भी स्टेज में है. ये जरूर मैं मानती हूँ कि उनके पास ऑप्टोमीटर, रेजोनेंस, वोल्टमीटर, एमीटर, इन चीजों की जरूरत कम होगी, मगर कुछ चीजें जो कर सकते हैं. और मेरा ये विचार है कि ब्लेंडेड की बात हम सोच रहे हैं, इसलिए इन दिनों में ये सारा कुछ करा के जब वो स्कूल आएंगे घंटे डेढ़ घंटे 10 बच्चों के ग्रुप में, 20 बच्चों के ग्रुप में, तो उन सब साधनों को उनको दे दिया जाए जिससे वो प्रैक्टिकल कर लेंगे. समझाने की बात, रिकॉर्ड की बात, और कुछ चीजें जैसे मैं फॉर एग्जांपल, मुझे जहां तक लगता है अगर 9th क्लास का ही एक एग्जांपल लूं, शायद 9th का ही है, उसमें ऑस्मोसिस का एक एक्सपेरिमेंट है जो हम लैब में कराते हैं. अब उसमें एक आलू है, आलू को डीप करो, उसको उसमें शुगर सॉल्यूशन भरो, उसको लेस इसमें लेस कॉन्सेंट्रेटेड मीडियम में रखो तो उसमें वाटर कैसे रेज आता है, उसको दोनों पिन से मेजर करो. ऐसी ऐसी जो चीजें हैं ये तो घर पे हो सकती है और आपके सामने हो सकती, इट इज पॉसिबल. दूसरा आप डेमोन्स्ट्रेट कीजिए, वो फॉलो करेंगे. तो लैब्स का ओल, और सुना मुझे, मैंने सारे पढ़े नहीं है अब तक, मगर जितने अभी पढ़े हैं उसमें ये समझ में आता है कि देर आर लॉट्स ऑफ टूल्स एंड टेक्निक्स एंड देर आर मेनी वेज ऑफ एक्चुअली हैविंग वर्चुअल एक्सपेरिमेंटल लैब्स पॉसिबल, और इसको ढूंढने और समझने की जरूरत है. मैंने एक समझा जिससे मेरा इस वक्त काम चलेगा, और मैं जैसे वर्क रेस्पॉन्सेज एंड फाइंडिंग रेस्पॉन्सेज के लिए पैडलेट का बहुत यूज करती हूँ, उस तरीके से अगर हम टीचर्स को एंगेज करें, बच्चे निकल आते हैं बताने के लिए कि आप कैसे कर सकते हैं, ये पॉसिबल है, इम्पॉसिबल नहीं है, मुश्किलें आएंगी सुलझ भी जाएंगी. जी थैंक यू मैम, इट्स अ मिलियन डॉलर एडवाइस. जितने टीचर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, दे कैन टेक अ नोट ऑफ इट कि जो प्रैक्टिकल लैब्स के अंदर भी है दिशा प्लेटफॉर्म से, लैब्स वाले सॉफ्टवेयर, दे कैन लर्न नॉट मेनी थिंग्स फ्रॉम इट. थैंक यू मैम, ये तो बहुत ही अच्छा एक और एड ऑन हो गया है इसमें. मूविंग फर्दर, अब हम लोग मधु मैम के पास पहुंच रहे हैं. मैम, the question to you is how to ensure learning outcomes of students are achieved in this scenario. जो छोटे बच्चे हैं primary के और pre-primary के, उनके handwriting, strokes, वो वाली सब चीजें, उनका assessment कैसे हो सकता है? Quick review on to it, ma'am. हाँ जी, रोहित, डॉक्टर रोहित, अभी भी effectiveness of online education हम इतना डिस्कस कर रहे हैं पर वो अभी भी चैलेंज है. हम जब से ही चर्चा शुरू हुई है हमारा यही एक पॉइंट है कि उसका इफेक्टिवनेस कैसे होगा. इफेक्टिवनेस अगर हमें जी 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 मधु मैम, यस यस मधु मैम, आपकी एक्सपर्टीज है इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि जो आप, बिकॉज आई नो यू कैन डू इट, यू आर रियली एट द फोरफ्रंट ऑफ क्वालिटी कंट्रोल, सो आई एम जस्ट रिक्वेस्टिंग कि ये जो डॉक्यूमेंट्स निकले हैं अभी, आर्ट इंटीग्रेटेड एजुकेशन एंड कॉम्पिटेंसी एंड स्किल बेस्ड एजुकेशन, एक्सपीरियंशियल एजुकेशन, इसमें सब कुछ मिलाकर जो हो सकता है, बिकॉज यू नो यू आर एट द फोरफ्रंट ऑफ मेकिंग दिस पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स एंड सेंडिंग इट आउट एंड कंट्रोलिंग क्वालिटी अक्रॉस द मिलियू, यू आर डूइंग सम अमेजिंग वर्क एंड आई रियली विश टू नो फ्रॉम यू मोर. आई वॉन्ट टू एड टू माई ओन नॉलेज फ्रॉम यू. तो मैं ये बोल रही थी कि अगर अटेनमेंट ऑफ लर्निंग आउटकम्स आर द सेंट्रल फोकस ऑफ एनी एजुकेशन सिस्टम, बच्चे का अटेनमेंट होना जरूरी है चाहे वो कैसे भी हो. अब लता मैम ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल्स दिए, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया असेसमेंट के बारे में, जो बहुत टीचर्स स्ट्रगल कर रहे हैं. असेसमेंट करने के बाद उसका लर्निंग इफेक्टिवनेस था कि नहीं, उस बच्चे को समझ में आया कि नहीं, उसको समझना बहुत जरूरी है. लर्निंग असेसमेंट इज अ फंडामेंटल फीडबैक मैकेनिज्म इन एजुकेशन. वो सब स्टेक होल्डर्स को अलाउ करता है कि कितना सीखा और कहाँ तक सीखा. सो इसका मॉनिटर करना बहुत जरूरी है. अब अगर ऑनलाइन मॉनिटर करना है और बच्चे को घर बैठ के करना है तो कैसे किया जाए?
हमने बहुत फोकस किया इस पे, बहुत हमने रिसर्च किया और हमें लगा कि तीन चीजों का जानना जरूरी है कि बच्चे जब पढ़ते हैं तो उनका असेसमेंट कैसे हो और गैप आइडेंटिफिकेशन कैसे हो और उसको रेक्टिफाई कैसे किया जाए। असेसमेंट के बारे में मैम ने काफी कुछ बता दिया, मैं एक छोटा सा एग्जांपल लूंगी क्योंकि हम लोग जो भी इनिशिएटिव्स लेते हैं क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के थ्रू, हम लोग इस तरह से लेते हैं कि वो एकदम सिंपल लेवल में पहुंच पाए और हमारा ध्यान होता है कि एक जो रूरल इंडिया में बैठे हुए हैं टीचर्स या उन सब के पास वो एक मीडियम के थ्रू पहुंच पाए। तो हमने क्या किया, हमने क्लास थर्ड से लेके क्लास एट तक, क्लास फर्स्ट और सेकंड का बच्चे को असेसमेंट और उसको टेस्ट करना और उसका लर्निंग आउटकम फाइंड करना एक डिफरेंट चीज है, पर मेजर जो डेवलपमेंट होता है वो थर्ड से लेके एट तक होता है। और हम सब जानते हैं कि एनसीईआरटी ने लर्निंग आउटकम्स डिफाइन किए हुए हैं, हर क्लास के हर सब्जेक्ट के लर्निंग आउटकम्स डिफाइंड है। तो नैबिट क्यूसीआई ने क्या किया है, हर सब्जेक्ट वाइज क्लास वाइज एक स्किल मैट्रिक्स बना लिया है। अब वो स्किल मैट्रिक्स को हमने मैप करके उसकी हर स्किल की, फॉर एग्जांपल एक सिक्स क्लास के बच्चे की क्या स्किल्स होनी चाहिए, उसके हमने वर्कशीट्स बना लिए। हर स्किल पे फॉर एग्जांपल 50 स्किल्स हैं इंग्लिश में, 50 मैथ्स एंड 50 ईवीएस, हमने सब सब्जेक्ट्स के मैट्रिक्स के थ्रू हमने उनके वर्कशीट्स बना लिए। तो हमने वो जो वर्कशीट डिजाइन किए हैं वो हम स्पाइरल करिकुलम पे है, विच इज यू नो एज पर द नीड ऑफ द आर एज पर द स्कूल रेगुलेशन करिकुलम वी हैव डिजाइन दोज वर्कशीट्स। वो वर्कशीट्स हम स्टूडेंट्स को फ्लोट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर एक सिक्स क्लास का चाइल्ड सेवन्थ क्लास में जा रहा है तो उसको हम दो सेट ऑफ वर्कशीट्स देते हैं, एक जो सिक्स में पढ़ के जा रहा है, दूसरा सेट जो सेवन्थ में पढ़ने जा रहा है। नाउ सिक्स में जो वो पढ़ के जा रहा है ये उसके लिए एक तरह से रिविजन होता है, वो हर स्किल को हर वर्कशीट को वर्कआउट करता है और अपनी मैडम के साथ वो शेयर करते हैं। मैडम को समझ में आ जाता है या टीचर्स को समझ में आ जाता है कि गैप्स कहाँ हैं, कैसे अपना क्लास उसने आगे लेके जाना है, कहाँ फोकस करना है, कौन सा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ है। तो शी नाउ नोज अबाउट ईच एंड एवरी चाइल्ड, ईच एंड एवरी क्लास, शी नोज हाउ एंड व्हाट फोकस टू बी गिवन टू अ पर्टिकुलर चाइल्ड एंड हाउ टू प्लग दोस गैप फॉर अ पर्टिकुलर क्लास फॉर अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट। मैम मैं बीच में आपको रोकना चाहूंगा, क्या ये सब डिजिटली भी अवेलेबल है जो आप बता रही हैं, क्योंकि ये अभी हम डिजिटली अवेलेबल करवाने वाले हैं, हम व्हाट्सएप के थ्रू भेज रहे हैं जी। और जी। जब वही स्टूडेंट सिक्स के बाद सेवेंथ में जाता है तो जैसे जैसे उसकी लर्निंग होती जाती है वो टीचर्स सब्जेक्ट वाइज क्लास वाइज जो जो स्किल्स एक्वायर करना चाहता है उसकी वर्कशीट को वर्कआउट करता है और टीचर को थ्रू व्हाट्सएप या फिर थ्रू डिजिटली वो सबमिट कर देता है ताकि टीचर को पता चल जाता है कि उसका कहां तक लर्निंग हुआ है। सो दिस इज टेकिंग केयर ऑफ द लर्निंग आउटकम डिफाइंड बाय एनसीईआरटी। तो ये जो हमने मेथड अभी शुरू किया है, जो हमने कुछ गवर्नमेंट स्कूल स्पेस पे रिसर्च किया है, कुछ रूरल गवर्नमेंट स्कूल्स ऑफ हरियाणा पे भी ये काम चल रहा है, हमने ये ऑनलाइन और थ्रू व्हाट्सएप करने की कोशिश की है, which I am sure will be able to help the teachers and students quite a bit. सब टीचर्स को पता चल जाएगा कि कहाँ फोकस करना है, कॉन्सेप्ट कहाँ पे स्ट्रेंथन करने हैं, कॉन्सेप्ट कहाँ पे जरूरत है स्ट्रेंथन करने की और कहाँ पे स्टूडेंट्स लैक करते हैं बेसिक स्किल्स पे। मतलब ये एक ब्रॉड आइडिया दे देगा। एब्सोल्युटली पूरा ब्रॉड आइडिया दे देगा टीचर को भी और स्टूडेंट को भी। अब पेरेंट्स के लिए बहुत फायदेमंद है क्योंकि अगर पेरेंट्स के पास ये होगा तो वो ऑलरेडी समझ में आ जाएगा कि उनकी अटेनमेंट के लिए बच्चे ने अगर ये वर्कशीट कर ली है तो उसको आ गया है एंड अकॉर्डिंगली दे कैन इंटरैक्ट विद द टीचर्स। सो ये हमारा लर्निंग आउटकम को मेजर करने का एक छोटा सा प्रयास है। थैंक यू मैम, थैंक यू वेरी मच मैम, थैंक यू।
और अब मैं इस सेशन के लिए ओम सर को इससे पहले बुलाऊं, मैं एक लास्ट क्वेश्चन और सुधांशु सर से अभी पूछूंगा इसी से रिलेटेड। सर क्वेश्चन जो मैंने फ्रेम किया है स्लाइड में वो तो थोड़ा सोफिस्टिकेटेड हो गया है, जो अभी चैट लिख रहे हैं लोग उसमें से मैं आपको उन्हीं के वर्ड्स में बता देता हूँ। वो ये जानना चाहते हैं कि जो टीचर्स ऑनलाइन एजुकेशन को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं तो असेसमेंट ना होने के कारण से कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चों को जितना आता था छोटी क्लासेस के वो उसको भी भूल जाएंगे और बड़े बच्चे इस भ्रम को चेक नहीं कर पाएंगे कि उनको कितना आता है, तो इससे उनको एक सेटबैक लगेगा जिससे कि जब स्कूल वापस खुलें या टीचर्स क्लासरूम टीचिंग शुरू करें जब तक कि वो जो पीछे वाला है उसको वो रिवाइज ना कर पाए। तो व्हाट इज योर स्टैंड ऑन टू दिस सर? थैंक यू। आई थिंक मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर कवर्ड बाय लता मैडम इन ए वेरी लर्नड वे। एंड when I was reading more about these online assessments, I find three pertinent questions. First is, not all subject competences can be assessed online or by phone. So we cannot do it. So we need to assess learners' progress to identify learning gaps. So we can see only the progress part, how they are moving each day, every week, how much they are learning. Third point I read, there is no perfect solution for it. We cannot find a perfect solution. So it is the teacher we have to understand, and together with parent we have to understand. So it can be self assessments, it can be home based assessments. We have to rely on both the things. Either assessments are made by school, and we have to see what are the home based assessments. Now coming to third part of it, you know, when the teacher is in a school, you know, he is doing lot of interaction, and those interaction are with the students, broadening the ideas, free flow on the open discussion, then mentoring different students, so they understand a child. But when he is away, now when I think of the next thing, you know, there are many basic problems. You know, not every child is having a computer. He cannot download even, he cannot upload even things. So we have to understand at this point of time how we are going to understand the learning gaps. So we have to really understand, and I remember the CCE format here where the formative assessments were there, and they were quite clear in making a child to write about himself, you know, what are his positive things, what are his strong points, how he can make a project, you know, and together as a group how they can develop a project. So if we understand those formative assessments and we can apply them now, that they will make a project. Or whatever their hobbies, if reading is a habit, they are reading a book, they can write about it. And it is the teacher who have to understand that what are the strong points of a child. At the same time, parents will also make a child to understand what are his hobbies, what are the strong points, how he can, and this is the right time, you know, we can, there is a lot of time where parents can help the child to develop values, to give him a time to make his hobbies or his passion come true. So these are some of the ways where we can understand the child, and together with the help of parents, we can understand how he's learning at home, and from teacher, how he's learning the worksheets, the assignment which the school is giving. It is not just the MCQ which will give a feedback, the child is doing like this. It is not only MCQ. Fine, it's a wonderful tool, but let us not believe only MCQ. There are many other tools by which we can his growth, his understanding, and the learning outcome of various things at one point of time. Thank you. सर परफेक्ट परफेक्ट। तो सर ने बताया कि पेरेंट्स का भी उतना ही इम्पोर्टेंट रोल है सेल्फ असेसमेंट्स में, जहां पर टीचर्स को और पेरेंट्स को साथ मिलके आज के समय में खासकर असेस करना चाहिए। अब हम लोग थर्ड के बाद एक छोटी सी बात, सॉरी मैं आपसे निवेदन कर रही हूँ कि एक छोटी और बात कहना चाहूंगी। इसमें यह है कि हमने सब कुछ को इतना आइडियल, घर का माहौल इतना आइडियल मान लिया है कि हम जो चाहते हैं हमारे एम्बिशन के हिसाब से वो हो जाएगा, हो रहा है सब कुछ, मगर जो डेटा NCPCR मतलब बहुत जो गवर्नमेंट डेटा वगैरह जो आ रहा है इस वक्त, इट शोज अ स्ट्रॉन्ग, यू नो दैट द कॉग्निटिव डोमेन मे बी इम्पैक्टेड रीजनेबली वेल, मगर इफेक्टिव और साइकोमोटर डोमेन जो है वो बहुत इम्पैक्ट नहीं हो रहे। और चाइल्डहुड में जितने जो प्रेशर्स घर में हैं उसमें सोशल इमोशनल डिस्ट्रेस इतना है, शेयरिंग ऑफ टूल्स से लेकर
increase in divorce rates, child abuse, child, you know, there is so many other things that are happening within the homes, within the communities, within the families. कि ये मान के चलना कि अगर हमारा सारा कुछ ठीक है तो सब कुछ अच्छा होगा, इसको शायद हमें वो इफेक्टिव डोमेन हो सकता है, इसके दायरे में रख कर समझना है, बहुत मुश्किल है. एक टूल है और सब लोग उस पे झगड़ रहे, यू नो इट्स अ चैलेंज. मैं सच्ची जो कुछ भी हुआ अंत में, मेरे को शायद मौका ना मिली, इसलिए मैं कहना चाहूंगी कि मैं उस दिन के इंतजार में हूँ कि न जितना कुछ मैंने समझ लिया है, फिर भी बच्चों को, टीचरों को लेवल प्लेइंग फील्ड और सेफ एनवायरनमेंट देने के लिए मुझे स्कूल में खुशियों से भरा हुआ स्कूल खुला जरूर मिलना चाहिए कुछ दिनों. यही एक प्रार्थना है भगवान से सच्ची. जी जी, दिस इज व्हाट कैन अ टीचर कैन एक्सपेक्ट मोर देन दिस, जिस पे आप कंक्लूड कर रही हैं मैम. हमारे साथ मैनेजिंग डायरेक्टर साहब सौरभ जैन जी भी जुड़ गए हैं. सर, आई वेलकम यू एंड गुड इवनिंग. मैं आपका स्वागत करता हूं एंड ही इज आल्सो विद अस. बिफोर प्रोसीडिंग इनटू इट, इट्स अ टाइम टू लिसन द आइडल एंड अ पायनियर ओम सर. ओम सर को मैं एक बार पुनः वेलकम करता हूं सर, और दोबारा से आपका एक बार स्वागत करता हूं. अपने ऑडियंस के बीच में मैं सबको इंट्रोड्यूस दोबारा से कर दूं. Mr. Pathak is a postgraduate in economics from Punjab University in Chandigarh. Being a prestigious member of Indian Administrative Services, IAS, he has also served in Uttar Pradesh. During his tenure with the IAS, he had spent more than 6 years in Indian Army also and has been seen in action in Bangladesh as well. While serving his tenure as an IAS, Mr. Pathak has chaired multiple ventures covering power, dairy products, urban, rural, education, industrial, hotels, and hospitality. Mr. Pathak is notably passionate about education and has always promoted new ventures and schools which have addressed schooling, employment, and maintenance-related issues, being forth a paradigm shift in these core areas. He is also a founder and a mentor of Principal Forum, which is the web collaboration for all working principals. Beside this, many great ventures, he is also the founder and chairman of Siliqua International School, Dehradun, Teacher City, a complete school services institutions, and many more. And sir is a chairman of Delhi Public School, Ghaziabad Society, headquartered in New Delhi. सर, हम लोग आज बड़े बड़े खुश नसीब हैं कि आपने अपना समय दिया और अब आप अपने चीजों को भी हमारे साथ शेयर करेंगे. प्लीज सर, ओवर टू यू. सर ऑडिबल, सर अनम्यूट योरसेल्फ. लता जी ने और बंधु जी ने बहुत सुंदरता से और बहुत विस्तार से असेसमेंट और इवैल्यूएशन के बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी. असेसमेंट एज फॉर एंड ऑफ लर्निंग के बारे में उन्होंने बहुत सफाई से समझाया. मैं अधिक समय नहीं लूंगा और टेक्निकलिटीज में नहीं जाऊंगा, but suffice to say that assessments are like milestones in the journey of learning. जैसे आप किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं तो milestones का क्या काम होता है कि आपको बताते रहना कि कितना आपने रास्ता कवर कर लिया और कितना बाकी और है. इसी तरह से assessments का ये काम होता है, वो लर्निंग को एड, असिस्ट और एनेबल करती हैं. अभी तक हमारी व्यवस्था में, इन आवर सिस्टम, वी थिंक ऑफ असेसमेंट्स ओनली एज बीइंग जजमेंटल. असेसमेंट ऑफ मोड में ही हम केवल उसको देखते हैं, पर जबकि असेसमेंट्स आर एक्चुअली इन सपोर्ट ऑफ लर्निंग एंड दे कैन एनहांस लर्निंग. तो मैं उसके अधिक रिपीट नहीं करूंगा जो आपने कहा लता जी, आमिन और मधु जी ने बहुत सुंदरता से उस चीज को बताया है. सो दे हैव टू बी लुक्ड अपॉन एज माइलस्टोन्स इन द जर्नी ऑफ लर्निंग. दूसरी बात यह है कि आज जो फोकस है, दैट इज शिफ्टिंग और दैट इज शिफ्टिंग नाउ फ्रॉम टीचिंग टू लर्निंग. और कोविड के इस समय में द होल प्रोसेस हैज बीन हेस्टेड. ये ऑनलाइन मोड में तो आने की चर्चा हम बहुत दिन से कर रहे थे, बट देन वो होता क्या है, द फियर ऑफ द अननोन
इज सो ग्रेट दैट वी स्पीक टू द नोन. तो हमें चूंकि एक नॉर्मल रेगुलर स्कूल के बारे में मालूम था, तो हम लोग एक अननोन वर्चुअल स्कूल के डोमेन में जाने से डरते थे, पर ये कोविड ने हमको धक्का देके वहां डाल दिया. उसमें फिर अब दो चीजें हैं, जो स्कूल तो अच्छा से कर पा रहे हैं उन्होंने इसका लाभ उठाया है. लाभ किस लिए उठाया है? बच्चे की नजर. Child is able to now access more resources. There are more assignments. Greater accountability at every level. The principal, the headmistress, the other educational administrators in the school can see what is happening. लोगों को मैंने देखा mock UN करते हुए online और इतने खूबसूरत. और सबसे बड़ी बात क्या है, technology ने सारी ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज को ढा दिया. अब यहां से बैठ के मैं बड़े आराम से बैंगलोर, एक कुआलालंपुर, एक यूएस, एक कहीं से किसी के साथ भी कर सकता हूं. बहुत सारे ऐसे कोस्कोलास्टिक सिटीजनशिप स्टडीज के बारे में हम लोग डिजिटल कोलैबोरेशंस कर पा रहे हैं. ये दुर्भाग्यपूर्ण तो जरूर रहा, परंतु बहुत सारे प्रसेप्टिव स्कूलों ने, प्रोग्रेसिव स्कूलों ने इस सेटबैक में भी एक अपॉर्चुनिटी देखी और उसका लाभ बच्चों तक पहुंचा है. एक तो ये बात है. दूसरा एक सवाल आपने पूछा था लता जी से अबाउट द लैबोरेटरीज. लता जी, अब वर्चुअल लैब्स की इतनी सारी वेबसाइट्स आ गई हैं एंड इन फैक्ट दे आर फार मोर वर्सेटाइल देन अ रियल लैब. देयर सो मच मोर दैट यू कैन डू. यस, तो वो एक totally, वो हो गया है टोटली. जो सबसे बड़ी बात है, कमाल की बात ये है कि दो ढाई महीने में हमारे बहुत सारे स्कूल्स ने उन्होंने ऑनलाइन को अडॉप्ट कर लिया, वर्चुअल स्कूल को अडॉप्ट कर लिया और ब्लेंडेड लर्निंग का हिस्सा उसको बना लिया और वो बहुत आगे बढ़ रहे हैं. बट मैं एक विषय असेसमेंट से हटके आपके इस प्लेटफॉर्म पे करना चाहता हूं, वो ये है कि जो डिजिटल डिवाइड के चलते जो सरकारी स्कूल्स या लेस फॉर्चुनेट स्कूल्स या हम जहां हमारे डिसएडवांटेज सेक्शंस के बच्चे जाते हैं, जिनको शिक्षा की जरूरत हमसे भी कहीं ज्यादा है, उनको ये सारी चीजें डिनाई हो रही. मैं किसी एक सरकार की बात नहीं कर रहा, पिछले 73 सालों में हर सरकार ने हर प्रदेश में अपने अपने तरीके से पब्लिक एजुकेशन में सुधार लाने का प्रयास किया, पर सच्चाई ये है कि वो सुधार नहीं आ पाया. ज्यादा सरकारी स्कूल बहुत अच्छा चल रहे, परंतु आम तौर से सरकारी स्कूल पेरेंट्स की फर्स्ट चॉइस नहीं है. क्यों नहीं है, इसके विस्तार में मैं नहीं जाऊंगा, ये सब जानते हैं. तो मेरा इसमें मैंने एक सुझाव दिया है और मेरा सुझाव बहुत से लोग सुन रहे होंगे, मैं उनसे कहूंगा इस सुझाव को आगे भी बात करें. मेरा ये नहीं कह रहा कि सुझाव को माना जाए, पर इसको कंसिडर किया जाए. वो ये कि सरकारी स्कूलों का समाजीकरण हो. इसका मतलब क्या है, जो लोग हम लोग जो आजादी के आसपास की पैदाइश थे और सरकार में रह के मैंने लैंड रिफॉर्म्स को बहुत करीब से हैंडल किया है, तो उनको पता होगा कि 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत जमींदारी उन्मूलन का एक फैसला किया गया था. उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन समिति बनाई गई जिसमें पंडित गोविंद वल्लभ पंत उसके अध्यक्ष थे और चौधरी चरण सिंह उसके सचिव थे. उन्होंने जमींदारी एवोल्यूशन कमेटी बनाई और उसकी रिपोर्ट के तहत उत्तर प्रदेश में 1948 में जमींदारी एवोल्यूशन एक्ट लाया गया. उसका वजह क्या थी कि लैंड टू द टिलर, ताकि कृषि उत्पादन बढ़ सके,
जो टिलर है वो अपनी जमीन में ज्यादा इंटरेस्ट ले। तो मेरा ये कहना है कि जो सरकारी स्कूल है हम क्यों नहीं उन्हें सरकारी शिक्षकों को दे दे, उसका समाजीकरण कर दें। हम कहें कि ये स्कूल आपके हैं, आप चलाएं। उसमें कुछ प्रशासनिक व्यवस्थाएं भी देखनी पड़ेंगी, क्योंकि एक स्कूल जो 50 बच्चों का है अपने आप में वायबल नहीं हो सकता। तो क्या इकाई मानी जाए, एक न्याय पंचायत को इकाई माना जाए कि एक ब्लॉक को इकाई माना जाए, इसको मानकर मेरा यह कहना है कि उनको तनख्वाह ना देकर उनको उन स्कूलों पर मालिकाना हक दे दिया जाए। और सरकार जो वर्तमान में बच्चों की पढ़ाई लिखाई जो नहीं हो रही वो जो खर्च कर रहे हैं उसको स्कूल वाउचर्स के रूप में इन नए सरकारी स्कूलों के मालिकों को दिया जाए। उससे जब उनका एक पर्सनल इंटरेस्ट क्रिएट होगा तो किसी इंस्पेक्टर की जरूरत नहीं, कोई बीडीओ नहीं चाहिए, कोई डीओ नहीं चाहिए। आप देखिएगा खुद ब खुद ये डिजिटल डिवाइड भी खत्म होगा और ये जो एजुकेशनल डिवाइड है ये भी खत्म होगा। बिकॉज एजुकेशन वन सिंगल सोर्स, वन सिंगल टूल ऑफ एम्पावरमेंट, और वो नहीं हो रहा। आज गरीबी की बात जो हम करते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, वो सिर्फ इस वजह से है वो शिक्षा आ रही उनको मिलनी चाहिए। और उसके लिए ये एक तरीका हो सकता है। तो मैं आपके माध्यम से ये जरूर चाहूंगा अच्छा हो, माफी चाहूंगी। और 15 में चला गया ये, तुम तैयार करें, ना सिर्फ उनको कनेक्ट करें एक अच्छे एजुकेशन और एक अच्छे व्यवसाय के साथ और एक अच्छे जीवनोपार्जन साधन के साथ, पर समाज का एक बहुत महत्वपूर्ण और उपयोगी अंग भी उनको बनाए। ये डोल्स का समय खत्म करना है हमको, देने का नहीं, लेने का नहीं, ये देने का समय है, पर हमें इन लोगों को देने के काबिल बनाना है और ये हमारी सबसे बड़ी जरूरत है। तो आपके माध्यम से मैं ये बात भी कहना चाहूंगा, बहुत से लोग सुन रहे होंगे इसको, इसके बारे में एक नेशनल लेवल पे चर्चा होनी चाहिए। मैं जो लोग सत्ता में हैं उन सबसे ये बात कह चुका हूं कि आपने पिछले 73 सालों में हर मंत्र तंत्र यंत्र सब लगा के देख लिया, बट पब्लिक एजुकेशन ट्रस्ट मस्त नहीं हुई। गरीबी का आलम वही है, स्किल्स एजुकेशन तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक कि बेसिक एलिमेंट्री एजुकेशन जगह में ना हो। तो ये मेरे कुछ सुझाव है आपके माध्यम से, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। एक एजुकेशन और एक एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस इसलिए काम में है कि वो एजुकेट सिर्फ एक ही पैनल में नहीं करता, दोनों चीजों को साथ में लेके कर रहे हैं। तो ओम सर वॉज द रिलेवेंट फॉर दिस ओनली सर। थैंक यू वेरी मच सर। एंड गोइंग इन टू द लास्ट स्पिन नाउ, आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस एंड इन्वाइट मैनेजिंग डायरेक्टर विद्या प्रकाशन प्राइवेट मंदिर लिमिटेड, a dynamic Indian entrepreneur. Mr. Jain is a managing director of India well-known national award publication house Vidya Prakashan Mandir Private Limited. He is a commerce graduate and holds a master degree in management from Cardiff University, United Kingdom, and executive management program at Harvard Business School, United Kingdom. Before his present assignment, Mr. Jain has been the managing director of a large educational group consisting of several reputed schools and institutions of higher education for over a decade. His entrepreneur jobs to over 500 personnel publication campus and has hundreds of distributors and field workers engaged in production across India, South Asia countries like Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Bhutan and Maldives. He has been awarded with many awards for his contribution, and the latest one was Asia 140 under 40 most influenced Indian. Over to you, sir, for your comments. Sir, unmute yourself. I request unmute yourself. Second button on your screen. Sadar, namaskar, pranam, and good evening to all of you. And I am sure that you will be with your family and healthy.
और व्हाट अ फैबुलस सेशन इट वाज, आई एम सो ओवरवेल्म्ड। एंड ये विद्या प्रकाशन मंदिर का एक एक बहुत ही गर्व का विषय है कि इसमें इतने दिग्गज एजुकेशन के दिग्गज लोगों ने हमें समय दिया और अपना कीमती समय से जितने भी शिक्षक अराउंड 5000 शिक्षक आज हमारे लाइव सुन रहे थे इस सेशन को, इन सबको बहुत बहुत उनके जो क्वेश्चंस थे बहुत बहुत एक डायलेमास थे उनका एक समाधान मिला और एक सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस उनमें जरूर आया होगा क्योंकि हमने हर विषय में बात की है, चाहे असेसमेंट हो, चाहे नो स्कूल नो फीस के बारे में हो, चाहे एक हर विषय के अंदर हमने हमारे दिग्गज जो कीनोट स्पीकर्स थे जो हमारे पैनलिस्ट थे सब लोगों ने सब विषय के अंदर बात की है। तो उनका बहुत बहुत अभिवादन, बहुत बहुत नमन उनको। और मैं अंत में मैं क्या कहूँ कि मैं जस्ट वॉन्ट टू एड सम फ्यू पॉइंट्स एंड विच वुड बी क्योंकि जो आजकल है हमारे बच्चे हैं, हमें जो मेन स्टेक होल्डर्स हमारे हिंदुस्तान के बच्चे जो हमारा फ्यूचर है, जो जनरेशन जी है, वो ग्लोबली मतलब एक ग्लोबल वर्ल्ड में रह रहे हैं और उनको बहुत बहुत ज्यादा एक एक्स्ट्रा सपोर्ट, एक मेंटल सपोर्ट की इस समय जरूरत है क्योंकि उन्होंने बहुत कुछ देखा है इन कुछ महीनों में। उन्होंने अपने हो सकता है परिवार में कुछ बीमारी भी देखी हो, फाइनेंशियल क्राइसिस भी देखी हो और बहुत कुछ उन्होंने अपने सदस्य के बारे में बहुत देखा है, तो दे नीड लॉट ऑफ मेंटल सपोर्ट, मेंटल सो हमें उनका एक वेलबींग पे भी ध्यान देना होगा। तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है हम सब शिक्षक के लिए, हम सब एजुकेशनिस्ट के लिए। और आजकल जो अपकमिंग ऑफ द फ्यूचर, जो वोकेशनल स्किल्स है, जो ट्रेनिंग के माध्यम से भी हम उनको पढ़ा सकते हैं क्योंकि बहुत एम्प्लॉयमेंट का भी रेट बहुत हाई है, सो वी हैव टू ट्रेन ट्रेडिशनली एजुकेशन के साथ वी हैव टू ट्रेन देम फॉर द अपस्किलिंग थिंग। एंड जो एड टेक के बारे में सब लोग बात कर ही रहे हैं, टेक्नोलॉजी के साथ में आप लोग को जुड़ना ही पड़ेगा, वो अब कोई सप्लीमेंट्री नहीं रह गया, दैट इज अ पार्ट ऑफ द लाइफ एंड पार्ट ऑफ द यू कैन से इट्स अ न्यू नॉर्मल, टेक इज न्यू नॉर्मल, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी न्यू नॉर्मल, सो एवरीबॉडी हैव टू अडैप्ट इट, वेदर इज टीचर, वेदर इज पेरेंट, वेदर इज अ स्टूडेंट, एंड एवरीबॉडी हैज टू कम अप टू द लेवल वेयर वी कैन हैव एक्सेस टू इट। एंड वी आर इन अ लॉन्ग डार्क टनल यू नो एट द मोमेंट, और हमें पता नहीं हम कब इससे बाहर निकलेंगे, लेकिन हमें प्रयास करते रहने पड़ेंगे, पॉजिटिव सोचना पड़ेगा। एंड वी बीइंग पार्ट ऑफ द पब्लिशिंग इंडस्ट्री वी ऑल्सो हैव टू अडेप्ट न्यू टेक्नोलॉजीज, न्यू थिंग्स एंड न्यू सिस्टम्स वेयर वी कैन गिव द बेस्ट एजुकेशन कॉन्टेंट टू द स्टूडेंट, टू द टीचर्स, टू द स्कूल्स। एंड इसके माध्यम से और मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा, और क्योंकि हमारे हम पिछले 40 वर्षों से विद्या प्रकाशन के साथ हजारों टीचर्स जुड़े हुए हैं, उसी से यह एक विचार आया कि क्यों ना एक परिचर्चा करके एक सेमिनार की जाए जिससे जो हमारे हजारों शिक्षक की समस्याएं हैं, जो उनका थॉट है, उनको कुछ समझ आए और उनका एक मेंटल फ्रेमवर्क बने और वो आगे बढ़ पाए, इसीलिए हमने इस परिचर्चा का ऑर्गेनाइजेशन किया। और आप सबका दोबारा से धन्यवाद देना चाहूंगा, और जो आपने हम पे विश्वास किया, हम पे भरोसा किया, और आशा करता हूँ कि आपको, आप सभी को ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और आपको कुछ ना कुछ इनपुट मिले होंगे, और हम भी भविष्य में भी इसी योजनाओं के साथ हम आगे प्रोग्राम करते रहेंगे। इसके साथ रोहित जी आपको थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। सो हियर वी कम इनटू द एंड ऑफ दीज सेशंस, और आज जिन भी लोगों ने हम लोगों को सुना थ्रू आउट द प्रोग्राम, उनको तीनों ही चीजों में जो चीजें क्लियर होके आई, आई कंक्लूड वंस अगेन कि हम लोगों को टेक्निकली अपलिफ्ट होना पड़ेगा, ब्लेंडेड लर्निंग इज द टाइम एंड नीड ऑफ एन आवर, एवरीबॉडी शुड फोकस इनटू इट। हम लोगों के जो असेसमेंट्स और इवेल्युएशन के तरीके हैं वो काफी सारे हम लोगों को क्लियर किए गए हैं। डिजिटाइजेशन एजुकेशन इज ऑल्सो नॉट सप्लीमेंट्री एज आर एमडी मिस्टर जैन वॉज सेइंग इट, इट इज अ नाउ ऑनगोइंग प्रोसेस।
काफी सारी चीजें आज के बारे में, आज की परिचर्चा में निकल कर आई हैं। इसकी रिकॉर्डिंग सब लोग YouTube चैनल्स पर सब्सक्राइब करके दोबारा से देख सकते हैं। जो टीचर्स आज नहीं जुड़ पाए हैं, आपके कुलीग्स, उनको वो वहां पर शेयर कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपके इस उत्साह के वजह से विद्या प्रकाशन दोबारा से आपके बीच में कोई और परिचर्चा लेकर आएगा आने वाले समय में। तब तक के लिए सब लोगों का धन्यवाद, सभी स्पीकर्स का धन्यवाद, और मैं पुनः आप लोगों से निवेदन करूंगा कि सुरक्षित रहिए, घर में रहिए, और जो भी सरकार के आदेश आ रहे हैं उसका पालन करिए, खुश रहिए। थैंक यू वेरी मच। विद्या प्रकाशन मंदिर प्राइवेट लिमिटेड, ज्ञान का सागर।